हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बेस्ट इंग्लिश क्लासेस। मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम लोग पढ़ रहे हैं पीबी शैली की लिखी पोयम टू अ स्काईलार्क। स्काईलार्क एक पक्षी का नाम होता है जो समुद्र किनारे रहता है और लंबी लंबी उड़ानें भरता है और गीत गाता है। उसी से इंस्पिरेशन पर यह पोयम है। इसमें टोटल 21 स्टैंजाज हैं और हर स्टैंजा में 5 लाइन्स हैं। आइए शुरू करते हैं इसका लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन। फर्स्ट स्टैंजा है, हेल टू दी, सलाम है तुम्हें, ब्लिथ स्पिरिट, उमंग वाली आत्मा, लहर वाली, उमंग वाली, जिंदा दिल, ब्लिथ। बर्ड दाओ नेवर वर्ट, चिड़िया तो तुम कभी थी ही नहीं। दैट फ्रॉम हेवन, तुम तो स्वर्ग से हो, और नियर इट, या उसके पास से। पोरेस्ट दाई फुल हार्ट, भरा है तुम्हारा पूरा दिल, या उड़ेलती हो तुम अपना पूरा दिल। इन प्रोफ्यूज स्ट्रेन्स ऑफ अनप्रीमेडिटेटेड आर्ट, तुम्हारा दिल किससे भरा है? प्रचुरता से भरा है, खूब सारा भरा है। अनप्रीमेडिटेटेड आर्ट से, अनप्रीमेडिटेटेड मतलब पूर्व तैयारी, यानी कि तुम इतना अच्छा गाती हो कि तुम्हें उसके लिए पहले से तैयारी की आवश्यकता नहीं है। आइए अब देखते हैं सेकंड स्टैंजा। सेकंड स्टैंजा कहता है, हायर स्टिल एंड हायर, ऊंचा ही ऊंचा जाती हो। फ्रॉम द अर्थ दाउ स्प्रिंगेस्ट, पृथ्वी से दूर दूर तुम उड़ती जाती हो। लाइक अ क्लाउड ऑफ फायर, एक आग के बादल की तरह। द ब्लू डीप दाउ विंगेस्ट, नीला गहरा आसमान। एंड सिंगिंग स्टिल डोस्ट सोर, एंड सोरिंग एवर सिंगेस्ट। सिंग मतलब गाना और सोर मतलब उड़ना। तो इस पूरी लाइन का मतलब है, और तुम गाती रहती हो जब तुम उड़ती हो, और तुम उड़ती रहती हो जब तुम गाती हो। इन द गोल्डन लाइटनिंग ऑफ द संकन सन, सुनहरी रोशनी में डूबते हुए सूरज के। ओवर विच क्लाउड्स आर ब्राइटनिंग, जिसके ऊपर बादल चमक रहे हैं। दाउ डोस्ट फ्लोट एंड रन, उस पर तुम बहती हो, भागती हो। लाइक एन अनबॉडीड जॉय, जैसे कोई बिना शरीर का आनंद हो। जैसे तुम्हारी कोई बॉडी नहीं है, तुम सिर्फ एक आनंद हो, तुम एक आत्मा हो, एक स्पिरिट हो। हुज रेस इज जस्ट बिगन, जो प्रजाति बस अभी शुरू ही हुई है। द पेल पर्पल इवन मेल्ट्स अराउंड दाई फ्लाइट, जो पीली और बैंगनी शाम है वो पिघलती है तुम्हारी उड़ान के आसपास। मतलब तुम उड़ रही हो और शाम हो रही है। लाइक अ स्टार ऑफ हेवन, तुम लग रही हो एक तारे के समान स्वर्ग के। इन द ब्रॉड डे लाइट, जैसे कोई तारा धूप में नहीं दिखता है, रोशनी में नहीं दिखता है, ऐसे ही तुम भी दिखती नहीं हो। दाउ आर्ट अनसीन, तुम दिखती नहीं हो। बट येट, फिर भी, आई हियर दाई श्रिल डिलाइट, मैं सुनता हूँ तुम्हारी खुशी भरी आवाज़। श्रिलिंग एक प्रकार की आवाज़ होती है जो पक्षी करते हैं। कीन एज आर द एरोज, कीन का अर्थ है यहाँ पे शार्प, तीरों के जैसे शार्प। ऑफ दैट सिल्वर स्फीयर, सिल्वर स्फीयर क्या है? सिल्वर यानी चांदी जैसा, स्फीयर यानी गोला। तो चांदी जैसा गोला किसे कहा गया है? मॉर्निंग स्टार वीनस को। ये क्या बात हो रही है मैं आपको बताता हूँ। हुज इंटेंस लैम्प नैरोज, जिसकी जो रोशनी है वो कम हो जाती है। नैरो यानी कम हो जाती है। इन द वाइट डॉन क्लियर, जब सुबह होती है तब, यानी सुबह के समय उसकी रोशनी, वीनस एक प्लैनेट का नाम है, उसकी रोशनी कम हो जाती है। अनटिल वी हार्डली सी, हम मुश्किल से ही उसे देख सकते हैं। वी फील दैट इट इज़ देयर, फिर भी हम महसूस करते हैं कि वह वहीं है।
तो यहाँ पे स्काईलार्क पक्षी की तुलना उस मॉर्निंग स्टार वीनस के साथ की गई है कि वो भी दिखता नहीं है पर हम उसे महसूस कर सकते हैं कि वो वहीं हैं। ऐसे ही पक्षी तुम दिखते नहीं हो उड़ते हुए, पर हम महसूस कर सकते हैं तुम्हारी आवाज़ सुनकर कि तुम वहीं हो। ऑल द अर्थ एंड एयर विद दाई वॉइस इज लाउड। तुम्हारी तेज आवाज़ से पृथ्वी और आकाश दोनों भर गए हैं। एज व्हेन नाइट इज बेयर, जब रात नग्न है यानी जब रात आती है। फ्रॉम वन लोनली क्लाउड द मून रेन्स आउट हर बीम्स, तब एक अकेले बादल से चंद्रमा बरसाता है अपनी किरणें। बीम्स यानी किरणें। एंड हेवन इज ओवरफ्लोड, और स्वर्ग भी भर जाता है, ओवरफ्लो हो जाता है। व्हाट दाउ आर्ट वी नो नॉट, तुम क्या हो हम जानते नहीं। व्हाट इज मोस्ट लाइक दी, तुम किसके जैसी हो, किसके साथ तुम्हारा कंपैरिजन करें। फ्रॉम रेनबो क्लाउड देयर फ्लो नॉट ड्रॉप सो ब्राइट टू सी, जो इंद्रधनुषीय बादल हैं जो वहाँ बहते हैं उनसे भी जो बूंदें निकलती हैं वो भी इतनी ब्राइट नहीं होती, इतनी रोशन नहीं होती। एज फ्रॉम दाई प्रेजेंस, तुम्हारी उपस्थिति से ही शॉवर्स अ रेन ऑफ मेलोडी, बारिश आती है एक मेलोडी की। रेन ऑफ मेलोडी यानी इसके सॉन्ग को कहा जा रहा है कि कितनी मधुरता रहती है उस सॉन्ग में। नेक्स्ट स्टैंजा। अब यहाँ शैली कंपैरिजन कर रहा है स्काईलार्क का एक पॉइंट के साथ में। लाइक अ पॉइंट हिडन इन द लाइट ऑफ थॉट, कि जैसे कोई कवि हो छुपा हुआ विचारों की रोशनी में या खोया हुआ हो अपने विचारों में। सिंगिंग हाइम्स अनबिडन, और गा रहा हो हाइम्स। हाइम्स में एन साइलेंट है। हाइम्स का अर्थ होता है भजन कीर्तन, और अनबिडन यानी स्वेच्छा से, अपने मन से गा रहा हो। टिल द वर्ल्ड इज रॉट, तब तक गाए जब तक ये दुनिया गढ़ी जाए, जैसे गढ़ना या बनाना। टू सिंपैथी विद होप्स एंड फियर्स इट ही डिड नॉट, वो दुनिया को गढ़े किससे, सिंपैथी से, सांत्वना से, होप से, आशा से, एंड फियर्स इट ही डिड नॉट, और डरे। हीड का अर्थ होता है ध्यान देना। आइए नेक्स्ट स्टैंजा की तरफ चलते हैं। लाइक अ हाई बॉर्न मेडन, एक उच्च कुल में जन्मी युवती के समान। यहाँ हाई बॉर्न मेडन कौन है, प्रिंसेस, उसके साथ कंपैरिजन हो रहा है स्काईलार्क का। इन अ पैलेस टावर, एक टावर जैसे महल में जो रहती हैं। सूदिंग हर लव लेडन सोल इन सीक्रेट आवर, सूद करना मतलब आराम पहुंचाना। लव लेडन यानी प्यार से भरा हुआ। सोल, प्यार से भरी हुई अपनी आत्मा को आराम देती है इन सीक्रेट आवर, अपने गुप्त समय में, जो उसका पर्सनल प्राइवेट टाइम है। विद म्यूज़िक, म्यूज़िक से आराम पहुंचाती है। स्वीट एज लव, और वो म्यूज़िक बहुत ही प्यारा है, प्यार जैसा प्यारा है। विच ओवरफ्लोज हर बावर, जो बहता है और भर देता है उसके बावर को। बावर यानी उसका पर्सनल रूम, उसका पैलेस में उसका कमरा। अब इस स्टैंजा के अंदर वो कंपैरिजन कर रहा है स्काईलार्क का एक जुगनू के साथ में। लाइक अ ग्लो वर्म गोल्डन इन अ डेल ऑफ ड्यू, जैसे कि कोई जुगनू, सुनहरा रोशनी भरा जुगनू रहता है एक नम घाटी में। ड्यू यानी ओस की बूंद। स्कैटरिंग अनबीहोल्डन, यहाँ वहाँ बिखरा हुआ रहता है। अनबीहोल्डन यानी जिसे कोई देख नहीं पाता है। इट्स एरियल ह्यू, वो अपनी हवा की रंगीन रोशनी में छुपा रहता है। अमंग द फ्लावर्स एंड ग्रास, फूलों में और घास में छुपा रहता है। विच स्क्रीन्स इट फ्रॉम द व्यू, जो इसके दृश्य के आगे आ जाते हैं और इसे देखने नहीं देते। तो यहाँ पे वही कंपैरिजन हो रहा है कि जैसे स्काईलार्क छुपा रहता है वैसे ही ग्लोवर्म भी छुपा रहता है। हम उसे महसूस तो कर पाते हैं पर देख नहीं पाते। लाइक अ रोज एम्बावर्ड इन इट्स ओन ग्रीन लिव्स, जैसे गुलाब घिरा हुआ रहता है
अपनी खुद की हरी पत्तियों में, बाय वॉर्म विंड्स डीफ्लावर्ड, और तभी गर्म हवाएं आती हैं और उस फूल को डीफ्लावर कर देती हैं। टिल द सेंट इट गिव्स मेक्स फेंट विथ टू मच स्वीट दोज हैवी विंग्ड थीव्स, और उसकी जो सेंट है, उसकी जो खुशबू है, वो फेंट हो जाती है, मंद हो जाती है। हैवी विंग्ड थीव्स के द्वारा, भारी पंखों वाले चोरों के द्वारा। यहाँ पे वार्म विंड्स, गर्म हवाओं का पर्सोनिफिकेशन किया गया है और उसे चोर कहा गया है। साउंड ऑफ वर्नल शावर्स, आवाज़ वसंत की बारिश की। ऑन द ट्विंकलिंग ग्रास, चमकती हुई घास पर। रेन अवेकन्ड फ्लावर्स, बारिश से जागे हुए फूल। यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन किया गया है, कहा गया है कि बारिश से फूल जाग जाते हैं। अब वो कोई इंसान तो है नहीं जो जाग जाते हैं, पर ये पर्सोनिफिकेशन है। ऑल दैट एवर वॉज जॉयस एंड क्लियर एंड फ्रेश। अब ये सब जो मैंने बताया ऊपर, वो सब बहुत ही जॉयस, खुशियों से भरा हुआ, क्लियर, साफ साफ, एंड फ्रेश, ताज़ा था। दाई म्यूज़िक डोथ सरपास, फिर भी तुम्हारा जो म्यूज़िक है, स्काईलार्क का जो म्यूज़िक है, वो इन सबको सरपास कर देता है, यानी इन सब से ऊपर है। टीचर्स, टीचर्स स्प्राइट और बर्ड, सिखाओ हमें, चाहे तुम आत्मा हो या पक्षी हो। वॉट स्वीट थॉट्स आर दाइन, क्या प्यारे विचार हैं तुम्हारे, हमें भी सिखाओ। आई हैव नेवर हर्ड, मैंने कभी नहीं सुना। प्रेज ऑफ लव और वाइन, ना तो प्यार की प्रशंसा में और ना ही शराब के नशे में, मैंने कभी नहीं सुना ऐसा। दैट पैंटेड फॉर्थ अ फ्लड ऑफ रैप्चर सो डिवाइन, जो ले आए एक बाढ़ एनर्जी की, ऊर्जा की, जो इतनी दिव्य है, इतनी डिवाइन है। कोरस हाइमेनियल और ट्रायम्फल चैंट, चाहे शादी के समय गाए जाने वाला कोरस हो, समूह गीत हो, और ट्रायम्फल चैंट या विजय गीत हो, किसी राजा के जीतने पर जो विजय गीत गाया जाता है, चाहे ये गीत हो या वो गीत हो। मैच्ड विद दाइन वुड बी ऑल बट एन एम्प्टी वॉट, यदि तुम्हारे साथ मैच करें या कंपेयर करें तो वो एक खोखली शेखी लगता है। एम्प्टी वॉन्ट यानी एक झूठी तारीफ, खोखली तारीफ। अ थिंग वेयर इन वी फील देयर इज सम हिडन वॉन्ट, ऐसा हम महसूस करते हैं कि कोई छुपी हुई इच्छा है, कुछ मिसिंग है इन गीतों में। अब नेक्स्ट स्टैंजा के अंदर पॉइंट कह रहा है, व्हाट ऑब्जेक्ट्स आर द फाउंटेन्स ऑफ दाई हैप्पी स्ट्रेन, कि तुम्हारी खुशी का कारण क्या है, क्या ऑब्जेक्ट्स हैं, ऐसी क्या चीज़ें हैं जो झरना बनी है तुम्हारी खुशी का। वॉट फील्ड्स, कौन से ऐसे खेत हैं, और वेव्स, ऐसी लहरें हैं, और माउंटेन्स या ऐसे पहाड़ हैं। वॉट शेप्स ऑफ स्काई, आसमान की ऐसी कौन सी आकृतियाँ हैं, और प्लेन या ऐसे कौन से ग्रासलैंड हैं, प्लेन्स हैं, जिनसे तुम्हें इतनी खुशी मिल रही है। वॉट लव ऑफ दाइन ओन काइंड, क्या तुम्हारा प्यार है अपने ही जैसे किसी के लिए। वॉट इग्नोरेंस ऑफ पेन, तुम्हें तो दुख, दर्द और संघर्ष के बारे में अज्ञान है, इसी वजह से तुम खुश हो। आखिर तुम्हारी खुशी का राज क्या है, यही बात यहाँ पे हो रही है। विद दाई क्लियर कीन जॉयंस, तुम्हारे स्पष्ट गहरे उत्साह से। लैंगर कैन नॉट बी, दुख नहीं हो सकता तुम्हारे इस गीत की क्वालिटी की वजह। शैडो ऑफ एनॉयंस नेवर केम नियर दी, और एनॉय होना, चिढ़ना, नाराज़ होना, उसकी परछाई तक तुम्हारे पास नहीं आ सकती। दाउ लवेस्ट, तुम सबसे प्यारे हो। बट नेवर न्यू लव्स सैड सटाइटी, पर तुम्हें नहीं पता कि प्यार का दुख क्या होता है। वेकिंग और एस्लीप, जागते या सोते। दाउ ऑफ डेथ मस्ट डीम, तुम्हें मृत्यु का ज़रूर ज्ञान है। थिंग्स मोर ट्रू एंड डीप, बातें कहीं कहीं सच्ची और गहरी। देन वी मोर्टल्स ड्रीम, जो हम नश्वर सपना में भी नहीं
सोच सकते, सपने में भी नहीं सोच सकते। यानी तुम्हें मृत्यु के बारे में सब ज्ञान है। और हाउ कुड दाई नोट्स फ्लो इन सच अ क्रिस्टल स्ट्रीम, कैसे तुम्हारे ये जो गीत हैं, ये जो नोट्स हैं, ये बहते हैं एक क्रिस्टल की धारा में। तो यहाँ पर वो उसकी प्रशंसा कर रहा है। वी लुक बिफोर एंड आफ्टर, हम आगे और पीछे ढूंढते हैं। एंड पाइन फॉर वॉट इज़ नॉट, और तरसते हैं उसके लिए जो हमारे पास नहीं है। अवर सिंसियरेस्ट लाफ्टर विद सम पेन इज़ फ्रॉट, हमारे सच्चे से सच्ची हंसी में भी कोई दर्द भरा होता है। फ्रॉट यानी भरा हुआ। अवर स्वीटेस्ट सॉन्ग्स आर दोज दैट टेल ऑफ सैडेस्ट थाट्स, हमारे सबसे प्यारे गीत भी वे होते हैं जो बताते हैं सबसे दुखी विचार हमारे। नॉट टू शेड अ टीयर, एक आंसू भी नहीं बहाते। आई नो नॉट हाउ दाई जॉय वी एवर शुड कम नियर, तब मैं जानता शायद तुम्हारी जो खुशी है उसके थोड़ा बहुत मैं भी पास आ पाता, हम भी पास आ पाते। अगर हमारे अंदर हेट, प्राइड और फियर नहीं होता तो तुम्हारी जैसी खुशी के आस पास हम भी आ पाते। बेटर देन ऑल मेजर्स ऑफ डिलाइटफुल साउंड, जितनी भी आवाज़ें हैं तुम उनसे बहुत बेहतर हो। बेटर देन ऑल ट्रेजर्स दैट इन बुक्स आर फाउंड, तुम बेहतर हो उन सभी खजानों से जो किताबों में पाए जाते हैं। दाई स्किल टू पॉइंट वर, तुम्हारे जो स्किल हैं, तुम्हारी जो कुशलता है वो तो एक कवि जैसी है। दाउ स्कॉर्नर ऑफ द ग्राउंड, इसीलिए पृथ्वी पर तुम सब तुमसे जलते हैं। स्कॉर्न यानी जलना। टीच मी हाफ द ग्लैडनेस, सिखा दो मुझे आधी खुशी। दैट दाई ब्रेन मस्ट नो, जो तुम्हारा मस्तिष्क जानता है मुझे उसकी आधी खुशी ही सिखा दो। सच हारमोनियस मैडनेस, ऐसा दीवानापन, पागलपन हारमनी का। फ्रॉम माई लिप्स वुड फ्लो, मेरे होठों से भी निकलेगा। द वर्ल्ड शुड लिसन देन, और तब दुनिया को सुनना होगा। एज आई एम लिसनिंग नाउ, जैसा कि मैं अब सुन रहा हूँ। सो फ्रेंड्स, ये इसका लास्ट स्टैंजा था। आई होप आपको ये पोएम अच्छे से समझ में आ गई होगी। बिल्कुल एक एक वर्ड का मीनिंग मैंने आपको समझाया है। यदि आपको ये पसंद आया प्लीज़ लाइक करें, पसंद नहीं आया डिसलाइक करें। आपकी हमसे क्या एक्सपेक्टेशंस हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और लिटरेचर को चाहने वालों से इसे ज़रूर शेयर करें। जल्दी फिर मिलेंगे एक और पोइट्री या नॉवल के साथ। बाय बाय।